सदर आसिफ़ अली जरदारी ने चीन में जलजला वार्निंग सिस्टम से लेस हाई स्पीड ट्रेन के ज़रिए सफ़र किया इस मौके पर पाकिस्तानी सफ़ीर खलील हाशमी चीनी सफ़ीर ज़ाडोंग और सीनेटर सलीम माडवी वाला भी सदर के हमरा थे चीनी सफीर जियांग ज़ाडोंग पूरे दौरे में सदर ममलुकत के हमरा हैं म्यानयांग पहुंचने पर नायब में अरवाव हाउ ने सदर ममलकत का इस्तबाल किया आसिफ अली जरदारी के हमराह पाकिस्तान के कौंसल जनरल और सफ़ारत के हुकाम भी मौजूद थे सदन ममलोकत आसिफ अली जरदारी बजरिया ट्रेन चिंगुड्डू से मियानयांग का सफर निसफ़ घंटे में मुकम्मल करके शिंघाई पहुंच गए सदन ममलकत आसिफ अली जरदारी ने जेडस्सी तैयारे बनाने वाले एयरक्राफ्ट कम्पलेक्स का दौरा किया है सदन ममलकत को ट्रेन के ऑपरेशन सर्विस और सेफ्टी सिस्टम्स पर ब्रीफिंग में बताया गया कि चीन के पास दुनिया का सबसे बड़ा हाई स्पीड रेल नेटवर्क पैंतालीस हजार किलोमीटर ट्रेक है जिस पर सालाना दो अरब से ज्यादा मुसाफिर सफर करते हैं उन्हें बताया गया कि चीन की ट्रेनें 350 किलोमीटर फी घंटा तक की रफ़्तार से चलती हैं। चीन ने एक म्यारी और यक्सा नेटवर्क कायम किया है जो जदीद कनेक्टिविटी की मिसाल है सदर जरदारी ने आलूदगी से पाक इलेक्ट्रिक ट्रेन और जलजला वार्निंग सिस्टम को इंजीनियरिंग का शाहकार करार दिया उनका कहना है चीन की जिद्दत पसंदी पाकिस्तान समेत दीगर मुल्कों के लिए सबक आमोज है सदन ममलुकत आसिफ़ अली जरदारी के शंघाई पहुंचने पर नायब चेयरमैन सीपीपीसीसी पी सी सी शंघाई कमेटी ने उनका खैर मुक़दम किया डीजी फॉरेन अफ़ेयर्स ऑफिस शंघाई मानग आवई भी इस्तबाल के लिए मौजूद थीं